अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स से खुशामदीद। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि खांसी का बहुत ज़्यादा लोगों को हो रही है आजकल के मौसम में। बहुत ज़्यादा जो है छोटे हो बड़े हो उनको बहुत ज़्यादा बलगम वाली खांसी जो है हो रही है। छोटे बच्चे तो बलगम निकाल ही नहीं सकते और उनकी खांसी का मसला बहुत ज़्यादा आ रहा है। आज हम तफसील से बात करेंगे कि खांसी हमें क्यों हो रही है, क्या वजूहत होती है और किन चीज़ों से हमें खांसी का हमला बहुत ज़्यादा हो जाता है। मज़ीद ऐसी मालूमाती वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगी, मेरी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि इन चीज़ों का आपने इस्तेमाल करना है। बहुत ही आसानी से आपको मिलने वाली चीज़ें हैं और इनका बहुत अफादियत है। इसमें जिन चीज़ों का आपने इस्तेमाल करना है वो है मुलट्ठी। मुलट्ठी जो है सब लोग जानते ही हैं कि इसकी कितनी अफादियत है और इसका इस्तेमाल हमने किस तरह करना है आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। मेरी वीडियो कंटेंट देख के सुने ताकि आपकी परेशानी घर बैठे ही दूर हो जाए। इसके बाद जो है आपने लेनी है काकड़ सिंगी। काकड़ सिंगी जो है इस तरह की होगी, ये भी आपको पंसार की दुकान से मिल जाएगी। इसके जो है आपने जो है घर में लाकर इसका पाउडर बनाना है। पिसा हुआ बाजार से कुछ भी नहीं लेना। अगर आप बाजार से पिसवाते हो तो नज़र के सामने आपने इस चीज़ को पिसवाना है। अब हम आपको बताते हैं कि खांसी जब होती है तो बहुत ज़्यादा हमें रेशा आना शुरू हो जाता है। किसी का जो है बहुत ज़्यादा पीला रेशा होता है, किसी का वाइट होता है और किसी बच्चों को तो निकालना ही बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और बाद बच्चे जो बहुत ज़्यादा खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल कर लेते हैं और बड़े भी जब खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो हमारा सबसे पहले गला ख़राब होता है। जब गला ख़राब होता है तो उसमें हमारे को बहुत ज़्यादा जो है परेशानी आ जाती है। इसलिए मैं लोगों को कहना चाहूँगी कि आपने खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि खट्टी चीज़ें खाने से हमारे गले के साथ साथ हमारे को जो है बहुत ज़्यादा हमारे सीना जगड़ जाता है, सांस लेना मुश्किल हो जाता है, फेफड़ों का मसला आ जाता है। बाल लोग यहाँ तक पहुँच जाते हैं कि उनको दमा भी हो जाता है। आज हम उन लोगों को बताएंगे कि आपने इन चीज़ों का इस्तेमाल करना है जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद है और जिन चीज़ों का आपने इस्तेमाल नहीं करना वो आपके लिए कितनी नुकसानदेह चीज़ें हैं। वो है ठंडी चीज़ें, ठंडा पानी इस्तेमाल करना, शहद का इस्तेमाल नहीं करना। जैसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं ठंडा पानी, तो शहद का इस्तेमाल करते ही नहीं है। तो मैं उन लोगों को ये कहना चाहूँगी शहद का इस्तेमाल किया करें। सर्दी के मौसम में हमारे लिए शहद बहुत फ़ायदेमंद है, तो शहद इस्तेमाल ही नहीं करते। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि आप शहद ज़रूर इस्तेमाल करें। आज मैं जो दवा बता रही हूँ शहद के साथ ही आपने इस्तेमाल करनी है और ये दवाई बहुत ही फ़ायदेमंद बनेगी और छोटे बच्चों के लिए भी, बड़े बच्चों के लिए भी। तो ये सब के लिए एक बहुत ही उम्दा, बहुत ही तजर्बे से गुजरा हुआ ये नुस्खा है जो मैं आज आपको बताऊंगी कि कितनी क्वांटिटी में इन चीज़ों का इस्तेमाल करना है। मुलट्ठी का पाउडर आपने कर लेना है अच्छे तरीके से। घर में ग्राइंडर सबके घर में मौजूद है, इसका पाउडर बना लीजिएगा। मुलट्ठी का पाउडर आपने 50 ग्राम बनाकर रखना है। जब आप 50 ग्राम पाउडर बना लें इसके बाद काकड़ सिंगी है, जिसे काकड़ा सिंगी भी बाज़ लोग कहते हैं, तो ये आपने जो है इसको भी आपने 50 ग्राम लेना है। दोनों चीज़ों का आपने हम वज़न लेना है। हम वज़न लेकर दोनों का आपने पाउडर बनाकर रख लेना है। इसके बाद आपने 300 ग्राम आपने शहद ले लेना है। शहद आपका खालिश होना बहुत ज़रूरी है। शर्त यह है शहद आपका खालिश होगा तो आपकी दवा बेहतरीन तैयार होगी और मरीज को बहुत जल्द फ़ायदा हो जाएगा। तो 300 ग्राम आपने शहद लेना है। शहद में ये दवा को आपने शामिल कर देना है। अच्छे तरीके से इसको शामिल करना है। एक पेस्ट की शक्ल तैयार हो जाएगी कि मजून सा बन जाएगा। छोटे बड़े आसानी से इस दवा को खा सकते हैं। तो ये बलगम वाली खांसी के लिए मफीन उसका तैयार हो गया। ये मजून आपने क्या करना है, कांच की कोई शीशी ले लीजिए, उसके अंदर आपने रखना है और इसके बाद एक एक चम्मच आपने 3 टाइम इस दवाई का लेना है। 3 टाइम आपने दवाई खाना खाने के बाद आपने इस चम्मच खाना है। और छोटे बच्चों के लिए जो है छोटा चम्मच, बड़ों के लिए एक बड़ा चम्मच आपने ले लेना है। इसके बाद आपने, अगर आपका दिल चाह रहा है कि हमारे से ये मजून ऐसे नहीं खाया जाता, तो आप नीम पानी के साथ भी, नीम गर्म पानी के साथ इस मजून को निगल सकते हैं। नहीं तो ये वैसे ही बहुत मज़े का बन जाएगा, मीठा होगा तो आप आसानी से मज़े से खा लेंगे। छोटे बच्चे भी मज़े से चाट लेंगे। तो ये नुस्खा आपने छोटे बड़ों के लिए मैंने एक साथ मैंने बना दिया और बता दिया आपको कि आपने इस तरह बनाकर जो है बच्चों को देना है, बड़ों को देना है। ये बलगम वाली खांसी के लिए बेहतरीन नुस्खा तैयार हो गया और आप लोग इस्तेमाल करेंगे तो मुझे फीडबैक में ज़रूर बताना है कि आपको मेरा नुस्खा कैसा लगा। तो ये बहुत तजर्बे से गुजरे नुस्खे मैं लेकर आती हूँ जो कि मैंने खुद इस्तेमाल करे होते हैं, अपने बच्चों को करवाए होते हैं, अपने मरीजों को मैंने करवाए होते हैं। तो मैं सोचती हूँ क्यों ना अपने नाज़रीन को बता दूँ ताकि वो भी लोग जो है ये नुस्खे मेरे इस्तेमाल करें। तो आपने क्या करना है, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि इस तरह की मालूमात वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचती रहे और आपके पास मज़ीद नुस्खे आपके पास पहुँच कर आप अपनी बीमारियों को दूर करते रहें। ठीक है जी। इसके साथ एक छोटी सी बात भी याद आ गई। गलती करना इंसान की सरशत है और गलती को मान लेना बहुत बड़ी खूबी है, लेकिन
गलती को दुरुस्त ना करना और गलती को दोहराना उसकी ज़िंदगी की संगीन तरीन गलती बन जाती है। तो ठीक है जी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। छोटे से नुस्खे के साथ अब बाजी फिल्म को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।